अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहम्मद शबाज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल सॉल्यूशन। आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे रेफ्रिजरेटर को कैसे रिपेयर करते हैं और गैस कैसे चार्ज की जाती है। तो तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए वीडियो को देखते हैं।